बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सैलाब 2022। ये सैलाब बहुत से लोगों का इम्तिहान था, उनका भी जो इससे मुतासर हुए और उनका भी जो इससे मुतासर नहीं हुए। यानी जो मुतासर हुए उन्हें अपने ज़िंदगी को असर नौ तामीर करना था, और जो मुतासर नहीं हुए उन्हें मवाख़ात के जज्बा के तहत अपने इन भाइयों का हाथ थामना था और उनको ज़िंदगी में आगे बढ़ने के लिए सहारा बनना था। तो अल्लाह ताला ने हमें इसमें कामयाब किया, अल्हम्दुलिल्लाह, कि वो तमाम लोग बहरहाल मुश्किलों से गुज़रे, लेकिन अब वो फिर से ज़िंदगी के सफ़र में आगे बढ़ रहे हैं। और इसमें सबसे बड़ा किरदार पाकिस्तानियों का है, चाहे वो मुल्क में रहते हों या वो मुल्क से बाहर हों। तो हम मशकूर हैं उन पाकिस्तानियों के जो बरतानिया में रहते हैं, जिन्होंने दिल खोल कर मदद की, और जब हमने उनके सामने अपने भाइयों की दर्द भरी कहानी सुनाई तो उन्होंने बड़ी फयाजी से उनको अपने गले लगाया। तो चंद वीडियोस में आपके सामने पेश कर रहा हूँ। ये दरअसल आपकी मोहब्बत की कहानी है कि किस तरह आपके दिए हुए पैसे हमारे पास पहुँचे और फिर हमने इनसे एक एक ईंट लगाकर लोगों का घर बनाया। उनको छत मिल गई, उनको तहफ़्फ़ुज़ मिल गया, उनको ये एहसास मिल गया कि वो ज़िंदगी की इस मुश्किल घड़ी में अकेले नहीं हैं। हर पाकिस्तानी को सलाम, और ख़ास तौर पर बरतानिया में रहने वाले पाकिस्तानियों को सलाम। मैंने इस पूरे सफ़र की एक कहानी भी लिखी है, एक किताब है जिसमें अहले बरतानिया का ज़िक्र है, उन पाकिस्तानियों का जिन्होंने हमारा हाथ थामा। इस किताब का नाम है सैलाब की कहानी, कुछ उनकी कुछ हमारी ज़ुबानी। दरअसल ये उम्मीद की किताब है। इसमें दुख, तकलीफ़ और मुश्किलात भी हैं, लेकिन वो रेज़िलियंस भी है कि जो किसी भी कौम का शेवा होती है, जो उसे बड़ा बनाती है। तो मैं आपका दिल की गहराइयों से मशकूर हूँ। चंद वीडियोस देखें, ये सिर्फ़ एक मुख्तसर सी कहानी है। हज़ारों ऐसे घर हैं जो आपकी मदद से बने, और हज़ारों ऐसे लोग हैं जो हर रोज़ सुबह के वक्त हाथ उठाकर आपके लिए दुआ करते हैं। बेहद शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। मुंहिंजो नालो ख़ैर मोहम्मद आहे, रावकून ॻोठ जो आहियां। ऐं ही असां वटि अखुवत वारा आया, उन्हनि कुझु असां सां मदद कई आहे, उन्हनि जा शुक्रगुज़ार आहियूं। असां वॾे में वॾी हिन हेल्प कई आहे, उनजे करे असांजा ही घर बर बरसाति में किरिया, उहो उन अखुवत वारनि जे सारे असांजा ठहिया आहिनि, बनिया आहिनि। हाणे असीं शुक्र पिया करियूं, पंहिंजे रोज़गार में, बचनि में, घरनि में सवला वेठा आहियूँ। असां इन जो वॾो एहसान आहे। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मोहम्मद अमीन और यूनियन काउंसिल शाहबंदर और गांव मोहम्मद अमीन जत में रहता हूं। अभी ये अखुवत बैंक और पाक नेवी की वजह से हमारे पास ये टीम आई जिसने सर्वे किए, और बारिश और सैलाब की वजह से मेरे घर पहले मुकम्मल तबाह हुए थे। अभी घर बनाने की हमारी पोजीशन नहीं थी। अभी ये अखुवत बैंक वालों ने बिलासुद हमारे को कर्जा 1.5 लाख रुपए दिए हैं, इसमें कुछ हमारी भी मदद थी। तो अभी ये नया मकान बने हैं 3 लाख में, ये अभी हमारे बच्चे सुकून से बैठे हैं। शुक्रिया है अखुवत बैंक और पाक नेवी का। अस्सलाम वालेकुम, मुंहिंजो नालो अनवर आहे। असां वटि इदारे अखुवत वारा आया, उन असांजी हेल्प कई। बरसाति में असांजा घर किरी विया हुआ, उते आया इंटरव्यू कयूं, असांजा सर्वे कयूं घर, तॾहिं हाणे असां उता कर्ज़ु कयोसीं बिना व्याज जे, जंहिं असांखे ॾिनो आहे। अल्हम्दुलिल्लाह असीं पंहिंजा घरनि में सुकून सां आहियूं। इदारे अखुवत जा असीं थोराइता आहियूं। अस्सलाम वालेकुम, मुंहिंजो नालो मीर मोहम्मद आहे, शाहबंदर चूअर जमाल जो रहण वारो आहियां। हिते 3 महीना अॻियां बरसाति जी वजह सां असांजा ॻोठ सभु पाणी जे अंदरि अची विया।
पोइ अदारो उखुवत ऐं पाक नेवी असांजे घरनि जी विज़िट कई, जंहिं बिना सूद जे असांखे कर्ज़ो ॾिनो। उन कर्ज़े मां असां इहे घर ठाहिराया आहिनि। अल्हम्दुलिल्लाह हाणे असीं तमामु घणो ख़ुशि आहियूं ऐं अदारे उखुवत ऐं नेवी जा तमामु घणा शुक्रगुज़ार आहियूं। उमैद खान नाम है मेरा, शकूराबाद कॉलोनी डेरा गाजी खान का रिहायशी हूँ। डेरा गाजी खान पौने में मैं काम करता हूँ भाई। सारा दिन फेरी लगाता हूँ, फेरी लगा के शाम को घर आ जाता हूँ। 1.5-2 महीने बारिशें चलती रहेगी। कच्चे मकान थे हमारे पहले, वो बारिशों में गिर गए थे। ये पिछला हिस्सा हमारा गिर गया था, हम वाला दूसरे अगले हिस्से में जरा शिफ्ट हो गए थे। 1.5 लाख का कर्जा लिया अखुवात वाले से। पहले भी एक बार कर्जा लिया था जब हमने जमीन ली थी, तो अभी मकान गिराए तो फिर कर्जा लिया है, फिर हमने अपना मकान तैयार किया। मैं सफिया लेनी पिया जिला डीजी खान तो रुकनाबाद चो। मैं कपड़े सेल करनी, मेरा काम टेलर मास्टर है। बारिश 3 महीने बारिश रह गए, बिल्कुल पूरा घर पर सेम को लो बारिश को लो टूट चुका है। बिला सब पता लगे एक दफा सा कर्जा उठो चाहते से कुवत दे को लो बिला इदारे दा पता लगे बिला गए से उठा सोनो को आखे से उन्हें बिला सारी दरखास्त मंजूर की थी है। बिला पीछे साकू उन्हें कर्जा दीते है, वाल उन्हें 180 साकू कर्जा दीते, उन्हें अपना घर शुरू करने पैसे। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम गुलाम अकबर है, ज़िला देरा गाजी खां मंगड़ोठा का रिहायशी हूँ। यहाँ पे सैलाब आया था, 6-7 फुट पानी था, मेरा घर सारा तबाह हो गया था। मैं अपनी फैमिली को यहाँ से लेकर तौसा शरीफ अपने रिश्तेदारों के घर शिफ्ट हो गया था। मैं ड्राइवरी करता हूँ, मेरे पास इतना मसाइल नहीं है मैं अपना घर खुद बना सकूँ। मुझे अहले मोहल्ला से पता चला है कि इदारा अखुवत कर्जा दे रहा है। मैं अखुवत ब्रांच गया, अपनी दरखास्त जमा कराई, उससे मुझे 1.5 लाख रुपया मिला घर बनाने के लिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं अतीक रहमान, ज़िला डेरा गाजी खान, तहसील तौसा शरीफ की बस्ती सोकड़ का रिहायशी हूँ और मैं शादीशुदा हूँ। मेरे 4 बच्चे हैं। ये मेरा घर सैलाब की वजह से गिर गया था, फिर मैं अपनी फैमिली को बच्चों को लेकर तौसा शरीफ सिटी में किराए के मकान में रहता था। मैं डीजी खान तालीमी बोर्ड में डेली विजिट पे मुलाजिम हूँ। मेरे पास इतने वसाइल नहीं थे जो मैं खुद अपना घर ये बनवा सकता। अखुवत की टीम आई थी यहाँ राशन तकसीम करने, तो उन्होंने मुझे राशन दिया और उन्होंने बताया कि हम घरों के लिए बिला सूद कर्जा देते हैं। फिर मैं उनकी बरात तौसा शरीफ में गया, उन्होंने मुझे 2 लाख रुपया बिला सूद कर्जा दिया है। अल्लाह पाक इनको जज़ाए खैर। शौकत बशीर मेरा नाम है, ये गाजी मिल जनाह कॉलोनी डीजी खान जामपुर का रिहायशी हूँ। मेरा कारोबार पासपोर्ट दफ्तर में है, वहाँ पे मैं फार्म बेचता हूँ। बारिशों से पहले तो माशाल्लाह सही जिंदगी गुजर रही थी और बच्चे भी स्कूल जा रहे थे। जब बारिशें आई हैं तो ऐसा ऐसा ये हालात ख़राब होते गए और वो दफ्तर का काम भी मेरा जो ना वो भी बंद हो। इतने बारिशें आई हैं कि सैलाब पानी आ गया, ये घर भी सारा डूबा हुआ था। ऐसा ऐसा मध्यम होते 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 ये गिर गया। ये जब बारिशें हुई हैं तो मेरा काम तो बंद हो गया था। मेरे पास 2-3 जानवर थे, मैंने उसको सेल करके घर का चूल्हा चलाया। मुझे किसी ने बताया कि अखुवत वाले बिला सूद कर्जा देते हैं। मैं उनके पास पहुँच गया, उन्होंने मुझे 2.5 लाख रुपए कर्ज दिया है और मैं अपना घर बना रहा हूँ। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम सैयद आशिक हुसैन शाह है और मैं डीए खान के इलाका हाजी मोरा का रहने वाला हूँ। मेरा घर बारिशों और सैलाब की वजह से गिर गया था
और हम दरिया खान चले गए थे। वहाँ जाकर हम रिहाइश पजीर किराए पर घर लिया और वहाँ पर रिहाइश पजीर हुए। उसकी वजह से मैं बहुत परेशान था, मेरे पास इतने वसाइल नहीं थे। मैं आइसक्रीम का काम करता हूँ। अखुवत की टीम आई, उन्होंने सर्वे किया और उन्होंने मुझे बिला सूद 3 लाख रुपया कर्जा दिया, जिससे मैंने अपना घर तमीर किया। मेरा नाम इनामुल्ला है, मैं डी खान गाँव हाजी मोरे का रहने वाला हूँ। बारिश की वजह से सैलाब आया था, 5-6 फुट पानी था। हम लोग स्कूल में टेंट लगा के उधर रहते हैं भैल पुल के साथ। पड़ोसियों से पता चला कि अखुवत बिला सूद कर्जा दे रही है घर की तमीर के लिए। अखुवत ब्रांच गया था, उधर से 3 लाख रुपये बिला सूद कर्जा लिया, अपना घर तमीर कर रहा हूँ। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम कलीमुल्ला है, मैं डी खान तहसील परवा जोग माची शर्की का रहने वाला हूँ। बारिशों की वजह से सैलाब आया था और हमारा घर गिर गया था। मैं अपने बच्चों समेत किराए के मकान पर रह रहा हूँ। अखुवत की टीम आई थी सर्वे के लिए, उन्होंने मेरा घर देखा और मुझे 3 लाख रुपया बलासूद कर्जा दिया। मैं घर जो है खुद अपने हाथों से बना रहा हूँ। मेरा नाम मोहम्मद असगर है, किली नसरान कोयटा बलूचिस्तान का रहने वाला हूँ। गाड़ी चलाता हूँ, प्राइवेट ड्राइवर हूँ। मैं सैलाब से पहले खुशहाल ज़िंदगी गुजारा थे और मेरे बच्चे स्कूल जाते थे। सैलाब आया तो मेरा पूरा घर गिर गया, मैं परेशान हो गया। मेरे रहने के लिए कोई ठिकाना नहीं था। मुझे किसी ने बताया सैलाब मुतासरीन को अखुवत वाले ने कर्जा देना है बग़ैर सूद के घर बनाने के लिए। मैं अखुवत वाले दफ्तर में गया था और दरख्वास्त जमा करवाया। 2 लाख कर्जा मुझे दिया था घर बनाने के लिए। अल्हम्दुलिल्लाह मैंने अपना घर बना लिया, अपना फैमिली के साथ यहाँ पे रह रहा हूँ। मेरा नाम मोहम्मद हसन है, मेरे घर के 9 अफराद हैं हम लोग। मैं सिटी बेला में रहने वाला हूँ। मैं वाइस कॉलेज में चपरासी हूँ। जब मुसलसल 3 महीने तक बारिशें चली, फिर इसके बाद रेले आए, सैलाब की बड़े रेले आए, तो हमारे कच्चे मकान थे तो हमारे गिर गए, तो हम बहुत परेशान थे। तो फिर कोई सहारा देने वाला कोई नहीं था। जब हमारा घर गिरे तो हमारे पास एक टेंट मिला, तो उस टेंट में हम बड़ी मुश्किल से गुजारा कर रहे थे। लेकिन बारिश में फिर हम लोग को बहुत परेशानी हो रही थी। तो फिर मैं कुछ दिक्कत खाया, वहाँ सर लगाया, जैसे मालूम किया कि वो कहते हैं भाई हमें इतना सूद चाहिए, इतना सूद चाहिए। तो हमें परेशान था कि मैं इतना कहाँ से अदा कर सकता हूँ। तो फिर कुछ दोस्तों से मशवरा किया तो उन्होंने मुझे अखुवत वालों का नाम बता दिया। फिर मैं गया अखुवत की ब्रांच में, तो उन्होंने मुझे दरख्वास्त दिया। तो उन्होंने मेरी दरख्वास्त देख ली, मंजूर किया। फिर आया, विज़िट किया और अखुवत और आर्केडियन के साथ मिलके मुझे 2 लाख के कर्जे अदा किए। तो उन पैसों से मैंने मटेरियल भी लिया, तो सीमेंट भी इसके साथ थे, बजरी भी थी और बुलाके भी थी, तो मजदूरी भी थी, मिस्त्री भी थे। तो अल्लाह के शुक्र है, तो मैंने अपना घर मुकम्मल कर लिया। कुछ दिनों में मैं बच्चों के साथ उस मकान में रहने के इंशाल्लाह काबिल हो जाऊंगा। Here is a brief summary of interest-free loans provided by Akhuwat Pakistan in the flood-hit areas all over the country. Sindh, Akhuwat Sindh has extended its support for flood-affected areas by granting loans of 433.97 million rupees for housing, 156 million rupees for enterprises, 0.43 million rupees for livestock, and 13.64 million rupees for agriculture. The total sum of loans provided by Akhuwat Sindh stands at a commendable 604.04 million rupees. Balochistan, Akhuwat Balochistan, equally committed to flood-hit relief and rehabilitation, contributed by providing loans amounting to 109.17 million rupees for housing, 98.325 million rupees for enterprises, 0.795 million rupees for livestock, and 5.4 million rupees for agriculture. The total loans extended by Akhuwat Balochistan reach a noteworthy figure of 213.69 million rupees. Punjab, the noble efforts of Akhuwat Punjab in the flood-hit areas have resulted in loans worth 137.635 million rupees for housing, 306.987 million rupees for enterprises, 26.77 million rupees for livestock, and 12.6 million rupees for agriculture. Cumulatively, Akhuwat Punjab has disbursed loans totaling 483.992 million rupees.
Khyber Pakhtunkhwa, and Khyber Pakhtunkhwa, Akhuwat KPK has been a symbol of brotherhood for the flood victims by offering loans of 151.28 million rupees for housing, 193.396 million rupees for enterprises, 29.984 million rupees for livestock, and 7.04 million rupees for agriculture. The total loans provided by Akhuwat Khyber Pakhtunkhwa amount to a significant 381.7 million rupees. Together, the contributions of Akhuwat across all provinces have made a tremendous impact, with a total sum of 1,683.422 million rupees provided for flood relief and rehabilitation purposes.